ठंड में आपकी भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही तो इस वीडियो को देखने के बाद आसानी से हो जाएगी। सर्दियों में इंजन ऑयल ठंडा होने की वजह से थिक हो जाता है, यानी कि मोटा। जब ऑयल मोटा होता है तो इंजन के पार्ट्स के बीच इजीली सर्कुलेट नहीं हो पाता और इससे फ्रिक्शन बढ़ जाता है। इंजन ज्यादा रेजिस्टेंस फेस करने लगता है और इससे इंजन को स्टार्ट करना मुश्किल हो जाता है। इसका सोल्यूशन सिंपल है, इंजन में विंटर ग्रेड इंजन ऑयल डलवाओ जो ठंड में पतले रहते हैं और आसानी से फ्लो कर पाते हैं। दूसरी प्रॉब्लम है बैटरी। ठंड में बैटरी के अंदर होने वाली जो केमिकल रिएक्शंस होती है वो स्लो डाउन हो जाती है। इस वजह से बैटरी की पावर 35 to 60% तक गिर जाती है और जब इंजन ऑयल थिक होता है तो इंजन को स्टार्ट होने के लिए ज्यादा पावर चाहिए होती है जो कि एक वीक बैटरी दे नहीं पाती। इसका सोल्यूशन है कि सर्दी आने से पहले ही बैटरी की हेल्थ चेक करवा लो और बैटरी के टर्मिनल्स को क्लीन रखो ताकि चार्ज अच्छे से फ्लो कर पाए। अगर आपके पास भी इस तरीके की कोई विंटर ड्राइविंग टिप है तो कमेंट में शेयर जरूर करें।